सिर्फ और सिर्फ 40 किलोमीटर चले ही थे तो लैंडस्लाइड हो गई है। सामने आपके पशु कौन नजर आ रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली इन खुंजराब पास सामने आपको चाइना बॉर्डर नजर आ रहा होगा। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल में यूट्यूब चैनल। जैसे कि आज इस कर्दू में आज जा रहे हैं इस कर्दू से, और आपको पिछला भी मेरा ब्लॉग एक्सप्लोर कर्दू पसंद आया होगा। तो आज हमारे पास के आज कल रात को इस कर्दू में अच्छी बारिश हुई है, तेज़ किस्म की बारिश हुई है। और इस होटल को हम अलविदा करके जा रहे हैं हमजा की जानिब, और इंशाल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर और सुभान अल्लज़ी सग़रना हज़ा व मकुन्ना लहु मुक़रिमीन व इन्ना अला रब्बिना अलीम। हवा डलवानी यहाँ से, हवा डलवाएं, फिर सीधा रोड जो निकलता है ये जंगलोड निकलता है। जंगलोड और हमजा में कोई 1.5 घंटे की ड्राइव है। सिर्फ और सिर्फ 40 किलोमीटर चले ही थे तो लैंडस्लाइड हो गई है और रोड बंद है। अब पता नहीं कब तक खुलेगा, चेक करने जाते हैं। बाइकें पीछे खड़ी हुई हैं, चेक करने जा रहे हैं। खालिद भाई आगे गए हुए हैं चेक करने के लिए, क्या पूछने लगता है देखते हैं। क्या हुआ, कब तक खुलेगा? 10 से 15 मिनट। अच्छा, बिल्कुल सही है, 10 से 15 मिनट बोल रहे। Hello. Tomorrow. Hello. Hey, nice to see you again. Thank you. Okay. दोस्त हमारे मिल चुके हैं, जर्मनी से हैं। Okay. Yeah, maybe में we व्यवसाय में मिले थे, फिर यहाँ मिले। Yeah, there was a big landslide. Yeah, but I think it would be 30 minutes. यार यहाँ पे लैंडस्लाइडिंग हो चुकी है और लोग यहाँ पे भी तफरीह कर रहे हैं, लूडो खेल रहे हैं। अच्छी बात है, टाइम पास करना चाहिए। और हम जाते हैं अपनी बाइक की तरफ, बिकॉज 20 मिनट्स अवे एंड देन गो इंशाल्लाह। मन के रखी थी हमने गाड़ी, मतलब अच्छी स्पीड पे चलाई थी, मन के रखी थी तो मज़ा आया। बहरहाल आगे इंशाल्लाह जंगलोड तो 6-7 किलोमीटर है, हमजा 50 होगा। बिरयानी खाई थी थोड़ी देर में, सही थी बिरयानी। अब चलो यहाँ से निकल गए नांगा परवा व्यू पॉइंट की जाने। रास्ते में ही आए, वहाँ पे स्टॉप करना है। राकापोशी व्यू पॉइंट। बेहतरीन, अभी बादलों से ढका हुआ है तो कुछ आपको नज़र नहीं आ रहा होगा। यहाँ व्यू पॉइंट पे काफ़ी देर स्टे किया, मज़ा आया। और आगे इंशाल्लाह जा रहे हैं हमजा के लिए। इंशाल्लाह हमजा में आज का स्टे होगा पॉसिबल, कल सुबह फिर खुंजेराब के लिए निकलेंगे इंशाल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज सेकंड डे। तो हुंजा कल रात देर से पहुंचे थे, तो ये एक दोस्त ने होटल करवा के दिया था, वहाँ हमने स्टे कर दिया। अब इंशाल्लाह यहाँ से निकल रहे हैं। बहरहाल हुंजा बहुत खूबसूरत है, बहुत ही ज़्यादा, और ग्लेशियर्स के पहाड़ों से भरा हुआ है। नो डाउट, इट इज़ नो डाउट। अब खुंजेराब के लिए निकल रहे हैं। रास्ते में आताबाद झील और बहुत सारे टनल आएंगे एंड खुंजेराब, लास्टली खुंजेराब। तो आखिरी हमारा स्टॉप खुंजेराब होगा। यार एक कोई हज़ारा होटल है, वहाँ में नाश्ता किया, अच्छा नाश्ता है माशाल्लाह। हुंजा में, अलीबाद में, और आप भी आ सकते हो। ज़बरदस्त नाश्ता था। अब इंशाल्लाह निकल रहे हैं अपना सफ़र कंटिन्यू करने के लिए। और व्यूज़ देखो यार, बड़े बड़े चट्टान, सफ़ेद सफ़ेद, और यहाँ लोग माशाल्लाह ज़बरदस्त। निकल रहे हैं बस। बोल ना हल्के, ना हल्के हल्के। वक्त अताबा टनल से गुजर रहे हैं और हमने अताबा टनल क्रॉस कर ली है। ये टनल 4.3 किलोमीटर लंबी है। Got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at Tabad Lake is the very beautiful lake of Pakistan, और बहुत साफ़ सुथरी लेक है, और यहाँ पे हर फैसिलिटीज़ है जो हर टूरिस्ट को ज़रूरत होती है। बोट्स एंड जेट सी, everyone is there. And look at our view. व्यू देखो, आलीशान व्यू है, और एंजॉय कर रहे हैं, पिक्चर निकाल रहे हैं। फिर बस आगे अपना सफ़र कंटिन्यू करते हैं इंशाल्लाह ताला। Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. सामने आपके पशु कौन नजर आ रहे होंगे, और ये ग्लेशियर है, ये भी एक पहाड़ है। My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out.
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. स्लाइडिंग हो रही है शायद, लैंड स्लाइडिंग थे भाई। पता नहीं क्या धमाके वगैरह कर रहे हैं, बहुत तेज से धमाके, बहुत ही ज्यादा तेज थे। धम धम की आवाजें आ रही थी, जैसे कोई बम फट गया। यहाँ पे हसन भाई की बाइक का बेयरिंग खराब हो गया था, अब ओके हो गया है, तो यहाँ से इंशाल्लाह निकल रहे हैं। इस वक्त हम हैं सुस्त में और यहाँ से खुंजराब है 90 किलोमीटर्स, 3 घंटे का और भी ज़्यादा सफ़र है। अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली इन खुंजराब पास। सामने आपको चाइना बॉर्डर नज़र आ रहा होगा और खुशी की कोई इंतहा नहीं है, लेकिन ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा कमी है यहाँ पे, क्योंकि बहुत ऊंचा है, बहुत ही ज़्यादा ऊंचा। और सर्दी तो ऐसी है जैसी होनी नहीं चाहिए हमारे लिए, क्योंकि फटी हुई सर्दी है। और ऐसी फटी हुई सर्दी को बहुत ज़्यादा खतरनाक वाली सर्दी है, खतरनाक वाली सर्दी। खुंजराब पास वी आर डन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। खुंजराब पास विजिट कर आगे नहीं जा सकते। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह सन से एक पिक्चर निकालने, यहाँ पे वो वाला मजा आगे वाला नहीं आएगा ना। अच्छा आपकी मर्जी, क्या कर सकते हैं, इतनी दूर से आए। I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. 'Cause you're trying to stay strong.
भाई आगे तो जाने नहीं दे रहे, क्या करें। अबे भाई ऑक्सीजन की कमी के चक्कर आ रहे हैं। इतना सफर कर किया है लेकिन आगे नहीं जाने दे रहे, ये तो नाइंसाफी है बॉस। Never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no we'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you stick by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. आगे जाने नहीं दे रहे, क्या करें, इधर ही पिक्चर निकाल सकते हैं। यार 10 मिनट 15 मिनट हो गए खुंजेराब पे आए हुए और सारे दोस्त आ चुके हैं। वैसे यहाँ है कुछ नहीं, आगे छोड़ते नहीं है, आगे उनकी तरफ से कोई आता नहीं है, इस चीज़ का बहुत है। तो वैसे तो खूबसूरत है बहुत, सीनरी एरिया है, लेकिन वैसे आने का फ़ायदा नहीं है कोई। पिक्चर वगैरह निकालने के लिए इतनी दूर 250 किलोमीटर गिलगित से कोई फ़ायदा नहीं है। चलो हम तो देख के बस आधे घंटे के बाद जा रहे हैं। दोस्त वहाँ पिक्चर्स वगैरह निकाल रहे हैं, वो निकाल के फिर निकल रहे हैं बस गिलगित की ओंजा की जानिब। ठीक है, इंशाल्लाह इसी वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। अपना और अपने गिरद नवा के लोगों का ख्याल रखना। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।